अनकेस मैम प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज़ थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। अनकेस भाई प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है। अनकेस भाई प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज पिक अप द कॉल। अनकेस भाई प्लीज पिक अप द कॉल। आपका दोस्त का फ़ोन